अरे ओ लड़की, ये ले, मैं तेरी मशीन में बिस्किट और जेली डाल देता हूँ। चल अब जल्दी से मेरे लिए केक बना। अरे भैया, आपका दिमाग तो ठीक है ना? भला बिस्किट और जेली का भी कोई केक खाता है? जितना कहा है उतना कर, वरना अभी तेरा सारा सामान तोड़ दूंगा। नहीं भैया, प्लीज ऐसा मत करना, मेरा दुकान मत तोड़ना, यही मेरी जिंदगी है। मैं अभी बना देती हूँ, बस 1 मिनट रुक जाओ। हे भगवान, हर दिन कोई न कोई इम्तिहान क्यों लेते हो? ओए बहन, क्या हुआ तुझे? इतनी क्यों रो रही है? क्या बताऊं भैया, मेरी माँ बहुत बीमार है। इसी छोटी सी दुकान से दवा और घर चलता है। मैं वीडियो भी बनाती हूँ भैया, सोचा था लोग सपोर्ट करेंगे, लेकिन अब लाइक भी आना बंद हो गए हैं। ऐसा लगता है जैसे सब कुछ खत्म हो रहा है। अरे पागल, जिंदगी रोने से नहीं बदलती। अपने आप पर भरोसा रख, ऊपर वाला देर करता है, अंधेर नहीं। देखना, आज यही लोग तुझे उठाएंगे, लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब से। लो भैया, आपका इंतजार खत्म हुआ। आपका केक बन के तैयार है।